सफ़र का आगाज़ हमने मोटरवे से किया। रास्ते में पेट्रोल डलवाने के लिए हमने मोटरवे के पहले पेट्रोल पंप का इंतखाब किया, जो कि लाहौर वाली साइड से पहला पेट्रोल पंप है, और यहाँ से सीधा अपने मनपसंद कैमोतोआम यानी सुखे की पर स्टे किया। मौसम गर्म होने के बावजूद भी चंद बादलों ने सूरज को घेरे रखा, जिससे मौसम इतना गर्म मालूम नहीं हुआ। मेरे मुताबिक अगर लाहौर से इस्लामाबाद मोटरवे तक अगर कोई पुरखतर रास्ता आता है तो वो मेरे नज़दीक कलर कहार की चढ़ाइयाँ हैं। लेकिन अगर आप बार बार मोटरवे का सफ़र करते हैं तो ये चढ़ाइयाँ आपके लिए कोई मायने नहीं रखती। तो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसनैन वक्कार और आप देख रहे हैं मल्टी इन्फॉर्मेशन बाय हसनैन। तो मैं आ चुका हूँ एक नई वीडियो, एक नए व्लॉग और एक नए सफ़र के साथ आपके पास। और अब हम जा रहे हैं यहाँ से सीधा पिंडी। मैं इस वक्त जो मौजूद हूँ वो हूँ कलर कहार के स्टे के ऊपर। हमने कलर कहार की जो है चढ़ाइयाँ चढ़ ली हैं। अब मैं मौजूद हूँ कलर कहार के स्टे के ऊपर और यहाँ से हमने सीधा जाना है पिंडी। पिंडी से हम लेंगे गाड़ी से सीधा हम जाएंगे कश्मीर और कश्मीर से सीधा जाएंगे हम नारान का गान। देखते हैं कि कश्मीर और नारान का गान में हम किस किस पॉइंट पर फिरते हैं, तो आइए चलते हैं। अगर मैं मोटरवे के ऊपर सबसे ज़्यादा खूबसूरत स्टे एरिया की बात करूं तो कलर कहार स्टे इनमें सबसे खूबसूरत है। लाहौर से पिंडी तक का ये सफ़र हमने अपनी गाड़ी पर किया और वहाँ से आगे APV 7 सीटर के ऊपर बाकी सफ़र किया। रास्ते में थोड़ी भूख लग गई। मरी से मुजफ्फराबाद का जो ये सफ़र था काफ़ी थका देने वाला था, तो सोचा इस रेस्टोरेंट में खाना खा लिया जाए। जी, तो गाड़ी हमने चेंज कर ली है और रास्ते में भूख लगी थी तो सोचा थोड़ा नाश्ता कर लिया जाए। मरी से मुजफ्फराबाद के रोड पर वाक़ ये रेस्टोरेंट काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत था, जिसकी छत से आप मोटरवे का व्यू कर सकते हैं। लेकिन गर्मी ज़्यादा होने की वजह से हम छत पर नाश्ता नहीं कर सके, इसलिए हमने नीचे ही नाश्ता किया। चलते चलाते हमारे रास्ते में नहायत ही खूबसूरत पॉइंट आया, जिसे कश्मीर आबशार कहा जाता है। यहाँ जाने का सिर्फ एक ही रास्ता है, आप डोली के ज़रिए उस तरफ जा सकते हैं। इसके अलावा बोटिंग के ज़रिए भी आप उस तरफ जा सकते हैं, लेकिन सयाहों को उस तरफ बोटिंग के ज़रिए नहीं जाने दिया जाता, क्योंकि बोटिंग काफ़ी ख़तरनाक हो सकती है, क्योंकि बीच में पानी का फ़्लो बहुत ज़्यादा है। हम उस तरफ गए कश्मीर वाटरफॉल की तरफ, और यहाँ पर जाने की सबसे मज़ेदार बात ये थी कि ये वाटरफॉल खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मौजूद था और मैं कश्मीर के अंदर खड़ा था, यानी इन दो पहाड़ों के दरमियान दो अलग-अलग स्टेट्स का फ़र्क है। और ये हम आए हैं जी इस उड़न तश्तरी के ऊपर यहाँ पे, और ये नीचे काफ़ी तेज़ दरिया चल रहा है। अभी हम यहाँ पे कश्मीर आबशार दिखाते हैं आपको। लें जी, ये देखें कश्मीर आबशार और बारिश स्टार्ट हो चुकी है। और यहाँ पे कमाल, कैमरे में पता नहीं किस तरह आ रहा है, लेकिन यहाँ पे इसको देखकर बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और मौसम भी बारिश वाला हो गया और कैमरा भी गीला हो चुका है और बारिश स्टार्ट हो चुकी है। और ये था जी कश्मीर आबशार से वापसी का सफ़र। जब ये डोली हमें लेकर ऐन दरिया के ऊपर पहुंचती है तो ये सफ़र नहायत ही पुरखतर मगर बहुत ही ज़्यादा मज़े का हो जाता है। सयाहों की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद थी और यहाँ पर आने की टिकट तकरीबन 300 के करीब है। आ चुके हैं आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद के अंदर। यहाँ से जो है नीलम वैली वो तकरीबन 3 घंटे दूर है और यहाँ पे हमने जो है ये होटल ले लिया है। यहाँ पे हम सुबह 12 बजे तक स्टे करेंगे और उसके बाद यहाँ से 3 घंटे दूर नीलम वैली चले जाएंगे। और मेरे पीछे जो मौसम है वो नहायत ही ज़्यादा खूबसूरत हो चुका है, आंधी फुल तेज़ चल रही है। और हमारे होटल के ऊपर एक मज़ेदार बात यह है कि हमें लाहौर वाली बट कढ़ाई भी देखने को मिल गई है, तो रात को यही कढ़ाई हम खाएँगे। और मौसम जो है वो मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि किस कदर तेज़ हवा चल रही है,
बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है, शायद वीडियो में इतनी नज़र नहीं आ रही, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है और पास का व्यू भी बहुत प्यारा है। और पीछे हमारे होटल के दरिया भी बह रहा है, दरियाए नीलम। रास्ते में मौजूद इस तरह के पुल रास्ते को काफ़ी पुरखतर और मज़ेदार बनाते हैं। और इन पुलों के नीचे बहता हुआ दरियाए नीलम अपनी खूबसूरती के जौहर दिखाता है। जी तो इस वक्त मेरे पीछे धानी वाटरफॉल मौजूद है, जो कि कश्मीर की एक फेमस वाटरफॉल है। इसके पास चलते हैं थोड़ा। मज़ा है, स्वाद आ गया। आप इनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें, हमारे साथ कश्मीर आएँ, नहाएं, एंजॉय करें। ये बड़ा अच्छा यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, बड़ा मज़ा आ रहा है हमें भी इनके व्लॉग में। आप भी आएँ, घूमें फिरें, चिल करें। बाकी MIBH लिखोगे तो भी आ जाएगा, मल्टी इन्फॉर्मेशन लिखोगे ना आ जाएगा। बाय हसनैन चैनल है क्या नाम है? पर है एस्थेटिक कुकी। देख लेंगे आपके भी। कितने हुए हैं? मेरे 1200 सब्सक्राइबर। कितने हुए हैं? 1.2 के। मेरे 1.20 नहीं 310 के। आपके ज़्यादा हैं फिर इसका। आपके चैनल का क्या आपका तो नाम कोई है? चैनल नहीं है? जी आपका तो नहीं ना कोई चैनल? है किस नाम से आए हुए? जगवार गेमिंग 123। 1 2 3। आपका मेरा भी है। अरे हमारी दोस्त का भी है। आप लोग कहाँ से आए हैं? पाकिस्तान नहीं सऊदीया से आए तो ये है हम लाहौर से ही, हमारे कजिन से सऊदीया से। सही, और हम भी लाहौर से ही हैं। आपके यूट्यूब चैनल का क्या नाम है? मल्टी इन्फॉर्मेशन बाय हसनैन। रास्ते में मौजूद ये डैम, जिसका बहता हुआ पानी आपको बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक लगेगा, इसका नाम नीलम झेलम डैम है। पहले कुछ अर्से तक जो हमने बिजली के बिल दिए हैं उसके अंदर इसके फंड्स भी शामिल थे। नहीं जी, यहाँ पे जो व्यू है वो नाकाबिले बयान है। और यहाँ पे रश भी काफ़ी लग चुका है। आगे लैंड स्लाइडिंग हुई है तो हम आगे जा रहे हैं। एक मिनट। ट्रैफिक काफ़ी दूर तक जो है वो ट्रैफिक जाम है। करोड़पति हैं ये, इनके पास ये जानवर है। आगे चले। और जो मैंने तो उन्हें क्या दिया, आ जाओ आप।
Pasa, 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 pasa. Bato, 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 bato. Bato, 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 bato. Pasa, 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 pasa. रास्ते में काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होने की वजह से मैंने और इमरान भाई ने पैदल सफ़र को तरजीह दी और एक होटल पर पहुंच गए जहां पर हमें काफ़ी मज़ेदार चाय पीने को मिली। हमने सोचा था कि थोड़ा आगे चलकर नाश्ता करेंगे, लेकिन रास्ते की ट्रैफिक ने हमारा नाश्ता दोपहर के खाने में तब्दील कर दिया। लेकिन मैंने और इमरान भाई ने यहां से बिस्किट लेकर खा लिए। तो हम इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं और आप मेरे सामने देख सकते हैं जी, ये जो मेरे सामने है ये इंडिया है। लें जी, ये जी पाकिस्तान है और ये हमारा परचम, और उस तरफ सामने जो ये आप पहाड़ देख रहे हैं ये इंडिया के पहाड़ हैं और ये LOC पर हम खड़े हैं। तो इस वक्त जो है वो मैं किरण में मौजूद हूँ। किरण का ये बाज़ार है और इसके बाद यहाँ से 10 मिनट की जो ड्राइव है, ड्राइव करने के बाद आप लोग अपर नीलम पहुँच जाते हैं। अपर नीलम की मैं आपको लाइट्स दिखाता हूँ, वहाँ जल रही है सामने। ये जो आप लाइट्स देख रहे हैं ये अपर नीलम है और इस वक्त मैं किरण के बाज़ार में मौजूद हूँ। यहाँ के लोग अगर कंपेयर किया जाए मरी के लोगों के साथ तो यहाँ के लोग अच्छे हैं। मरी के लोग यानी कि अगर मैं दोनों पहाड़ी इलाकों को कंपेयर करूँ तो मरी के लोग ज़रा रुखे रुखे से होते हैं, लेकिन यहाँ के जो लोग हैं वो काफ़ी कोऑपरेटिव भी हैं। और लेकिन यहाँ पे जो रेंट्स हैं होटल के वो काफ़ी ज़्यादा है, मरी से भी ज़्यादा है यहाँ पे। तो बाकी बाज़ार यहीं पे अगर आप ऊपर जाते हैं अपर नीलम तो वहाँ पे आपको जो है वो बाज़ार देखने को नहीं मिलता, सिर्फ होटल देखने को मिलते हैं। तो आप जो मेरे सामने देख रहे हैं ये पहाड़ इंडिया के पहाड़ हैं और ये इस वक्त मैं अपने होटल की बालकनी में खड़ा हुआ हूँ और ये सामने जो आप पहाड़ देख रहे हैं, अगर पैदल सफ़र की बात करूँ और बीच में दरियाए नीलम ना हो, जिसे वो लोग गंगा दरिया कहते हैं, अगर वो दरिया बीच में ना हो तो तकरीबन पैदल 10 मिनट का सफ़र है और सामने इंडिया है। यहाँ से हम उन लोगों को साफ़ तौर पर देख सकते हैं, यानी कि इंडिया हमारे इतने करीब है। वैसे ये मंज़र तो वाघा बॉर्डर से भी देखा जा सकता है, लेकिन ये पहाड़ी मंज़र सिर्फ आपको कश्मीर से ही देखने को मिलता है। और किरण के बाज़ार से अपर नीलम का सफ़र सिर्फ 10 मिनट का है, लेकिन इस 10 मिनट के सफ़र के अंदर काफ़ी ज़्यादा चढ़ाई है और आम गाड़ी ये सफ़र नहीं कर सकती।
और ये थी कश्मीर के सफ़र में हमारी आखिरी मंजिल यानी कि अपर नीलम। और ये बात जो कि रास्ते में ही हमारे ऊपर आश्कार होना शुरू हो चुकी थी कि कश्मीर एक जन्नत है। लो जाओ आप दे दो फटे थे। सारे आप रहिए जी ना खोल रही लेकिन जी अब मेरे और इंडिया के दरमियान जो गैप है वो सिर्फ इस दरिया का रह गया, दरियाए नीलम जिसे हम कहते हैं, और वो इसे दरियाए गंगा कहते हैं शायद। और वो सामने आप देख सकते हैं मेरे इंडिया का झंडा। और उस तरफ से जो सयाह आए हुए हैं वो हमें हाथ हिला रहे हैं और हम उन्हें, और जो इसकी दूरी उस तरफ वाली साइड है, ये वाली जो साइड है इसे इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है यानी कि जम्मू कश्मीर कहा जाता है, और जो अपनी ये वाली साइड है ये आज़ाद कश्मीर वाली साइड है। और मौसम काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो चुका है, तेज़ हवा चल रही है और सामने वो इंडिया का झंडा। और कश्मीर के ज़बरदस्त टूर के बाद वापसी के दौरान हमारा एक पॉइंट रहता था जिसे हम कुंडल वाटरफॉल के नाम से जानते हैं। इस आबशार को देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा हौसला होना चाहिए। और इस रास्ते में हम अपनी गाड़ी के साथ कुंडल शाही वाटरफॉल की तरफ बढ़ रहे थे। ले जी, तो इस वक्त मेरे पीछे वन ऑफ द फेमस वाटरफॉल मौजूद है जिसे हम कहते हैं जी कुंडल वाटरफॉल, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। और यहाँ पे अगर आप आए, जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ यहाँ पर इसके अलावा और किसी चीज़ की आवाज़ नहीं आ रही, यानी कि इसकी जो गिरने की स्पीड है वो इतनी ज़्यादा है और आवाज़ इसकी बहुत ही ज़्यादा है। यानी कि ये देखें कि पानी जहाँ पे गिरता हो रहा है वहाँ पर पानी की मंजर पेश कर रहा है।
जी तो इस वक्त मेरे सामने धानी वाटरफॉल मौजूद है और यहाँ पर पिच बनी हुई थी, तो यहाँ पे हम थोड़ी सी क्रिकेट खेलेंगे। इमरान भाई मुझे बॉल कराएंगे। खूबसूरत मौसम है और ऐसा मौसम हम लाहौर में ढूंढते हैं कि देखने को मिले। यहाँ पे बना बनाएंगे। और कश्मीर का ये खूबसूरत सफ़र करने के बाद वापसी पर हमने गढ़ी हबीबुल्ला में एक दोस्त के यहाँ स्टे किया और यहाँ पर अपने इस व्लॉग को एंड किया। ये सफ़र तो अभी तक जारी है, लेकिन ये व्लॉग यहाँ पर ही इख्तिताम को पहुँचता है।